बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आएँ जी, आज होममेड नगेट्स तैयार करके देती हूँ आपको सिंपल रेसिपी से। मैं होम किचन भी चलाती हूँ, तो एक ऑर्डर आया हुआ था बच्चों के लंच बॉक्स के लिए, सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूँ रेसिपी। मैंने 1 किलो चिकन का कीमा लिया है, हाफ़ केजी बॉयल आलू ले लिए हैं और 400 ग्राम मैंने ब्रेड क्रम्ब लिया है। धनिया, पुदीना, सब्ज़ मिर्च और लहसुन लिया, वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली डालेंगे। कीमे को और ये सारी सब्ज़ मसालों को हम चॉपर में डाल के अच्छी तरह ग्राइंड कर लेंगे, चॉप कर लेंगे, कीमा बना लेंगे इसका। उसके बाद मैं आपको बताती हूँ, जो आलू है ना, आलू बॉयल थे तो उनको हमने चॉपर में डालना है और इतनी देर इनको चॉप करना है कि ऐसा बैटर तैयार हो जाए, यानी बिल्कुल एक थिन सा लिक्विड सा बैटर तैयार हो जाएगा। इसमें आलू के टुकड़े नहीं आने चाहिए, आपने हाथों से आलूओं को नहीं पीसना, बस चॉपर में डालना है तो यकजान यानी बैलेंस एक ही लेवल पे सारा आलू ग्राइंड हो जाएगा। उसके बाद मैंने ये कीमा हाफ़ पहले किया हुआ था, हाफ़ मैंने सब्ज़ मसाले के साथ किया, इसको मैं मिक्स करके यकजान कर रही हूँ। अच्छा, इस 1 किलो कीमे में हम 2 अंडे डालेंगे। अंडे हम बाइंडिंग के लिए डाल रहे हैं ताकि नगेट्स जुड़े रहें, और क्योंकि हम फ्रीज़ करेंगे इन्हें तो जब वो पकें तो क्रिस्पी क्रंची बने। अच्छा, ये हम इस मसाले को जो 1 केजी कीमा है ना चिकन को, उसको हम हाफ़ मसाला निकाल के आलू वाले बैटर में डालेंगे। उसमें मैंने काली मिर्च और नमक भी डाला है, और हाफ़ हम ब्रेड क्रम्ब्स में डाल देंगे। ब्रेड क्रम्ब में सिर्फ मैंने चिकन पाउडर डाला है और थोड़ा सा नमक डाला है। ठीक है जी। ये दोनों चीज़ें हम एक ही कीमे से 2 डिफरेंट नगेट्स बनाएंगे, और दोनों का जायका भी मज़े का होगा और वैरायटी भी एक बन जाएगी। अच्छा, अब एक ट्रे मैंने लिया है, इसमें मैंने ग्रीसिंग की है और घी की, क्योंकि जो आलू वाला नगेट्स है ना, वो थोड़ा थिन बैटर है, लिक्विड टाइप है, तो उसको हम हाथ से सेट नहीं करेंगे बल्कि एक ट्रे में लगा के और उसको हम 1 घंटा रख देंगे फ्रीज़र में। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि वो किस फॉर्म में होगा और हम कैसे उसको तैयार करेंगे। इंतहाई आसान है, बस 1-2 टिप्स हैं जो फॉलो करके आप बेशक महीने भर के नगेट्स बना के रख लें। ये आप बनाएं, स्नैक टाइम में बनाएं, बच्चों को लंच में बना के दे दें, घर में कोई बर्थडे पार्टी वगैरह है तो आप तैयार कर लें। 1 किलो चिकन से तकरीबन 40-45 नगेट्स आराम से तैयार हो जाते हैं। अच्छा, ये मैं स्पैचुला से इसको सेट कर रही हूँ ट्रे में, जो आलू वाला बैटर था, आलू और चिकन कीमे का, और साथ इसको मैं गीला करके लगाऊंगी ताकि ये चिपके ना और आराम से स्मूथली सेट हो जाए ट्रे में। पूरी एक थिन सी लेयर बनानी है, बहुत मोटी भी ना हो, बहुत पतली भी ना हो, बस अपने हिसाब से आप देख लीजिएगा जितना आपको नगेट चाहिए उस साइज़ का आप इसकी लेयर बनाएंगे। और इसको बनाने के बाद मैं 1 घंटे के लिए रख दूँगी फ्रीज़र में। ये पूरा ऐसे सेट हो जाएगा। ये हाफ़ केजी से माशाल्लाह 30-35 ये बन जाएंगे और 30-35 दूसरे नगेट्स बन जाएंगे। अच्छा जी, ये देखें, इसको मैंने यूँ कर दिया है कवर, और इसको अब हम रख देंगे फ्रीज़र में 1 घंटे के लिए। 1 घंटे में ये इतना सख्त हो जाएगा कि इसको हम शेप देंगे। ये गया फ्रिज में। अब जो दूसरा था ना ब्रेड क्रम्ब और चिकन कीमे का बैटर, वो ऑलरेडी इतना हार्ड है कि उसको फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली हाथों को आपने पानी से ग्रीस कर लेना और ये नगेट्स की शेप दे देनी है। कोई मुश्किल काम नहीं है, बस चॉपर ने सेट किया सब कुछ, आपने नमक मिर्च अपने जायके से बना के शेप्स दे के, ये देखें मैंने सिंपल नगेट की एक शेप दे के और इसको तैयार कर लिया। मज़ेदार बनते हैं, बच्चों को बहुत पसंद आते हैं क्योंकि हैवी मसाले नहीं हैं लेकिन होते मज़ेदार हैं। ये देखें, ये नगेट की शेप इसको आ गई। अब हम जो फ्रीज़र में हमने रखा था ना बैटर, मैं आपको वो बताती हूँ। मैंने घंटे बाद जब उसको निकाला तो इस फॉर्म में आ गया था वो। अब हम एक लेंगे छुरी और उसको जो आलू वाला नगेट्स का बैटर है ना, उसको शेप देंगे अपने हिसाब से। मैंने सिंपल ट्रिम शेप दी थी, स्क्वायर शेप में रखा था ताकि तलने में भी आसानी हो और खाने के लिए पेश करने में भी अच्छे लगें। बस इनको हम ये देखें स्क्वायर शेप में छुरी से काट लेंगे। उसी ट्रे में आराम से कटिंग हो रही है, ना बहुत सख्त है ना बहुत नरम है ये बैटर। 1 घंटे के लिए मैंने इसको फ्रीज़र में रखा था। ये आप ज़रूर ट्राई करिएगा, मुझे फ़ीडबैक दीजिएगा आप लोगों को कैसी लगी ये रेसिपी। और जिनके लिए मैंने ये बनाए हैं, जिनका ये ऑर्डर था, वो भी ज़रूर कमेंट करके बताएं कि उनको ये पसंद आए, कैसे लगे। तो ये देखें, कटिंग के बाद इनकी ये शेप आ गई है, बिल्कुल आराम से अलहदा हो रहे हैं। ये आप इनको आप फ्रीज़ कर दें, एक पॉलीथीन शॉपर में डाल के या ज़िपर लॉक में डाल के रख दें फ्रिज में। ये देखें, अब ये मैंने निकाला है इसको फ्रीज़ होने के बाद। अच्छा, इसको ना हम फ्राई करने का तरीका मैं आपको बता दूं। मैं अंडा नहीं लगाती क्योंकि अंडे की अक्सर जायका अच्छा नहीं आता, हमक आती है ठंडे हो जाए तो। हम बनाएंगे मैदे की स्लैरी बनाएंगे, मैदा और पानी, ना बहुत थिक हो ना बहुत पतला हो। उसमें मैदे की स्लैरी में लगाने के बाद ये ब्रेड क्रम्ब जो मैंने इसे डिप किया है, अच्छी तरह कोटिंग कर लिया है ब्रेड क्रम्ब से, और वो देखें फ्राई हो रहा है। बहुत मज़ेदार बने थे और बहुत लजीज। दोनों को फ्राई करने का तरीका एक ही है। ये देखें,
मैदे की स्लैरी में, उसके बाद ब्रेड क्रम्ब में अच्छी तरह इनको कोटिंग कर लेंगे। ये देखें, और बहुत मज़ेदार बने थे। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा, फ़ीडबैक दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।